Kakas क्यों fekovajet? Kakas kyum? Yukas malaji kakas kyum? Kakas kyum ise şey mi asa? Hey guys, assalamu alaikum. To isani şu khar maqdam yani chanliyat ImadClicks şunav. Açuz bu amut ak zabardast video hai after the wedding tent video debacle. But that's not important. जो important है कि जो आज का वीडियो is gonna help you a lot. जो भी content creators है, जो भी journalist है, जो content run and gun situation में होते हैं, जो mostly अपना content cell phone से use करते हैं, उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है. इनफैक्ट जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो मोबाइल फ़ोन्स का इस्तेमाल करते हैं अपना कंटेंट बनाने के लिए, उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो होने वाला है. मुझे काफ़ी मैसेजेस आते हैं, इमाद भाई आप ऑडियो के लिए क्या करते हो, आपका ऑडियो इतना क्रिस्प कैसे होता है व्हेन यू आर शूटिंग योर व्लॉग्स, व्हेन यू आर यूजिंग सेल फोन, ऐसे आप वहाँ पे बैठे होते हो तो आपका ऑडियो कैसे क्लियर आता है. तो मैं उसी बारे में आज आपको बताने वाला हूँ कि मैं कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ जिसने मेरी लाइफ बहुत इजी की है. इनफैक्ट आई हैव सीन लॉट ऑफ जो जर्नलिस्ट होते हैं कश्मीर में, दे आर शूटिंग दीज वीडियोज़, दे आर ऑन द स्ट्रीट्स, इंटरव्यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन उनका जो ऑडियो होता है इट्स नॉट अप टू द मार्क. समटाइम्स द वीडियोज़ आर गुड बट दे लुक शैबी, क्योंकि वो अपना जो वायरलेस ये होता है आपका तार वाला जैसे लैव माइक होता है, तो खुद भी ऐसे बात कर रहे होते जी, फिर when he has to answer तो अपना हाथ ऐसे लेके जाते हैं, which is not professional at all in today's world. क्योंकि टेक्नोलॉजी काफ़ी चेंज हुई है, डिजिटल मीडिया काफ़ी चेंज हुआ है, प्रेजेंटेशन पे ज़्यादा फोकस है. एट द एंड जितने भी मीडिया हाउसेज है या जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स है, द गोल इज़ टू लुक मोर प्रेजेंटेबल. अब वो कैसे होगा उसी बारे में आज बात करेंगे. कुछ अराउंड 2 months बैक अ कंपनी जिसका नाम Hollyland है, they make these audio transmitters, they make video production equipment, they make lot of devices related to video production. So they approached me, उन्होंने कहा कि आप ये हमारा एक प्रोडक्ट ले लो. It's a wireless sound recorder which comes with two transmitters and a receiver. आप इसको यूज़ करो. You check this out product, आप इससे काफ़ी वीडियोज़ बनाओ, then give your honest review and share the product with your audiences. तो मैंने सोचा चलो अच्छी बात है, they are sending me this product with such a confidence, तो कुछ तो खास बात होगा. तो since last 2 months I've been using this. आपने काफ़ी मेरे वीडियोस देखे होंगे. इनफैक्ट जो अब रिसेंटली मैंने वीडियो किया जो टेंट वाला, बड़ा ही मशहूर वीडियो है मेरा, तो उस पर जो ऑडियो था बड़ा क्रिस्प था, वो भी मैंने इसी डिवाइस से शूट किया था. इनफैक्ट मेरे जो भी पिछले 2-3 महीने से वीडियोस आ रहे हैं वो सारे मैं फ़ोन से शूट कर रहा हूँ और यही ऑडियो डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ. आपने खुद देखा होगा कि ऑडियो क्वालिटी कितनी अच्छी है. इनफैक्ट मैं आपको ये बता दूँ, अभी जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपको बड़ा ही अच्छा लग रहा होगा, वेरी प्रोफेशनल. दैट्स बिकॉज आई एम यूजिंग माई मोबाइल डिवाइस सैमसंग गैलेक्सी S23 अल्ट्रा, उसी पे ये ऑडियो डिवाइस लगा हुआ है. इट्स जस्ट अ क्लिप ऑन, ये क्लिप ऑन है. अब हम बात करेंगे इसी प्रोडक्ट के बारे में, Hollyland Lark C1 के बारे में, एंड हाउ इट इज़ गोइंग टू इम्प्रूव योर वीडियोस. सो दिस प्रोडक्ट कम्स विद दिस केस, और जो ये केस है यही इन ट्रांसमीटर्स को चार्ज करता है, रिसीवर को चार्ज करता है. यू डोंट नीड एन एक्स्ट्रा डिवाइस. आपने इसमें डाल दिया एंड आपके जो ये ट्रांसमीटर्स हैं ये चार्ज हो जाएंगे. अब दिस प्रोडक्ट कम्स विद 2 ट्रांसमीटर्स एंड 1 रिसीवर. तो इसका मतलब ये है कि अगर आप 2 जने आपस में बात करें तो आपके पास 2 ट्रांसमीटर्स होंगे. एक आप अपने पास रखेंगे, दूसरा उनके पास रखेंगे, विच इज़ वेरी हैंडी व्हेन इट कम्स टू डूइंग पॉडकास्ट, व्हेन यू आर डूइंग इंटरव्यूज़, यू आर टॉकिंग टू पीपल. तो वो तार वाला सिस्टम नहीं है, तो बहुत ही कन्वीनियंट है. और दूसरी चीज़ जो इम्पॉर्टेंट है, इट्स वेरी ईजी टू यूज़. दिस प्रोडक्ट कम्स फॉर बोथ द डिवाइसेस, आपका एंड्रॉयड एंड आपका iOS, आईफोन और एंड्रॉयड डिवाइसेस पे चलता है. एंड सबसे जो मस्त बात है, यू जस्ट हैव टू, इट्स प्लग एंड प्ले. आप इसका जो रिसीवर है उसको फ़ोन में लगा दीजिए एंड ये ऑटोमेटिकली पेयर हो जाता है आपके ट्रांसमीटर्स के साथ. ये चीज़, और जो तीसरी चीज़ जो मतलब इस प्रोडक्ट को स्टैंड आउट करती है, दैट इज़ द नॉइज़ कैंसलेशन. नाउ नॉइज़ कैंसलेशन क्या है? नॉइज़ कैंसलेशन का मतलब है व्हेन यू आर इन अ बिजी स्ट्रीट, तो काफ़ी एम्बियंट नॉइज़ होता है, गाड़ियों का शोर होता है, स्ट्रीट वेंडर्स चिल्ला रहे होते हैं, बिजी हसल बसल होता है.
तो उस टाइम पे आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आती, बिकॉज दिस जो आपका ऑडियो होता है उसके साथ काफ़ी दूसरी किस्म की आवाज़ें भी मिक्स हो जाती है, जैसे गाड़ियों का शोर। तो अभी मेरा नॉइज़ कैंसलेशन जो है एक्टिव है, तो अगर इसको मैं क्लोज करता हूँ तो व्हाट हैपन्स नाउ, यू कैन ऑल्सो हेयर द एम्बियंट नॉइज़। तो अभी थोड़ा सा टेस्ट करते हैं, आपको दिखाता हूँ इस फीचर के बारे में क्यों मैं बात कर रहा हूँ इतना ज़्यादा, बिकॉज आई थिंक दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फीचर एंड इट कम्स वेरी हैंडी व्हेन यू आर इन दीज सिचुएशन जहाँ पे एम्बियंस नॉइज़ बहुत होता है। तो फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास ये वीडियो है, वी गोना प्ले दिस, कम ऑन। What's up guys, today I'm going to be reviewing the Hollyland C1 and let me tell you this So, अभी हम बात भी करेंगे, पीछे वीडियो भी चल रहा है ना, तो आपको लग रहा होगा कि पीछे शोर भी आ रहा है वीडियो का और मेरी भी आवाज़ चल रही है, तो इट्स नॉट दैट प्लीजिंग, उतना मज़ा नहीं आ रहा क्योंकि आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हो मेरी आवाज़ पे और जो बैकग्राउंड में ये वीडियो चल रहा है। नाउ व्हाट आई विल डू, आई जस्ट प्रेस द नॉइज़ कैंसलेशन। तो नॉइज़ कैंसलेशन प्रेस की और आपके जो रिसीवर है उस पर ग्रीन लाइट ब्लिंक होती है, तो दैट मीन्स योर नॉइज़ कैंसलेशन इज़ एक्टिव। नाउ जस्ट लुक एट द इफेक्ट, पीछे वीडियो चल रहा है जस्ट पीछे मेरे, एंड यू आर जस्ट हेयरिंग ए वेरी क्लियर वॉइस, है ना अमेजिंग फीचर। दिस इज़ वन थिंग। तो अभी हम लोग वीडियो को बंद करते हैं। नाउ लेट्स गो टू अनदर इम्पॉर्टेंट फीचर, दैट इज़ इसका जो रेंज है, कितना रेंज पे हम ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इट्स अराउंड 200 मीटर्स, दैट मीन्स अराउंड मोर देन 600 फीट पे अगर आप दूर हो फ्रॉम द रिसीवर, आपका मोबाइल फ़ोन 200 मीटर्स अवे है, स्टिल यू विल गेट अ ऑडियो, क्रिस्टल क्लियर ऑडियो। उसका हम थोड़ा सा टेस्ट भी करेंगे बाहर जब हम जाएंगे। तो अभी मैं अपने स्टूडियो में हूँ, तो वीडियो बना रहा हूँ। अपार्ट फ्रॉम दिस देयर इज़ द फोर्थ इम्पॉर्टेंट फीचर, बता सकते हैं क्या है वो? This device records at a sample rate of 48 kilohertz and at a depth of 16 bit. So it's a very high quality sound. You can use this audio for your professional productions as well. And as I'm talking about journalism, जो high end काम करते हैं and they want to look professional on set and their video should look professional. तो जो ये साउंड है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अब जो और एक फीचर है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरीवन, क्योंकि हम लोग ऑन ग्राउंड होते हैं तो वी वरी अबाउट द रिकॉर्डिंग टाइम, तो उसके बारे में बात करेंगे। और इसका जो रिकॉर्डिंग टाइम है दैट्स इनक्रेडिबली अमेजिंग। टू योर सरप्राइज दिस डिवाइस गिव्स यू ए रिकॉर्डिंग टाइम ऑफ अराउंड 8 आवर्स। मतलब पूरे दिन आप अपना शूट कर सकते हैं, वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो और इट विल लास्ट अप टू 8 आवर्स। नाउ ये तो हुई एक फुल चार्ज की बात। जो आपका केस है this gives you a massive recording time of around 32 hours। मतलब अगर आपका केस फुली चार्ज्ड है तो आप अपने जो रिसीवर्स है एंड जो आपका ट्रांसमीटर है उसको 3 बार आप चार्ज कर सकते हो। एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट, एक फैक्चुअल बात बता रहा हूँ कि आई हैव रिकॉर्डेड माई रिसीवर्स 1 मंथ बैक और अभी तक मुझे रिकॉर्ड करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि मेरा उतना रिकॉर्डिंग टाइम है नहीं। आई मोस्टली रिकॉर्ड माई वीडियोज़ फॉर 10 मिनट्स 15 मिनट्स एंड देन आई पुट दीज रिसीवर्स बैक इनटू द केस एंड ये ऑटोमेटिकली चार्ज होते हैं। आई डोंट नो इफ़ यू कैन सी, इस पर लाइट ब्लिंक हो रही है, अभी भी 3 है इसमें। तो दिस इज़ अमेजिंग। हम सब शूट पे होते हैं तो हमें पता नहीं होता है कितना टाइम लगेगा, खासकर जो ट्रैवल कंटेंट बनाते हैं तो पूरे दिन के लिए निकलते हैं, तो दे आर ऑन द शूट, पूरे दिन रिकॉर्ड करते हैं। इनफैक्ट जो जर्नलिस्ट होते हैं, जो जर्नलिज्म फ़ोन के थ्रू करते हैं, दे आर वेरी इन अ रन एंड गन सिचुएशन। उनको पता नहीं होता है कितना टाइम रिकॉर्डिंग में लगेगा, कितना वीडियो बनाना है, कितने वीडियोज़ दिन में बनाने हैं। तो उनके लिए भी एक परफेक्ट प्रोडक्ट है, बिकॉज दे डोंट हैव टू वरी अबाउट द रिकॉर्डिंग आवर्स। सो दिस डिवाइस गिव्स यू अप टू 8 hours ऑफ रिकॉर्डिंग टाइम विच इज़ मैसिव। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट हमको पता है कोई कंटिन्यूसली ऑन स्ट्रेच 8 घंटे तो रिकॉर्ड नहीं करेगा। तो इफ़ यू आर टेकिंग ब्रेक्स, while breaks you put your transmitters in the device and आफ्टर 1 आवर, आधा घंटे फुली चार्ज हो गए होंगे। तो दैट्स अमेजिंग फीचर जिसके बारे में बात करना चाहता था। चलिए अब लेट्स गो आउट, थोड़ा सा बाहर जाएंगे, विल सी थोड़ा सा डिस्टेंस का टेस्ट करेंगे, कितने डिस्टेंस पे ये डिवाइस रिकॉर्ड करेगा। एंड विल ऑल्सो यूज़, जैसे मैंने बोला, दिस कम्स विथ
ट्रू ट्रांसमीटर्स, तो किसी के साथ हम बात भी करेंगे एंड सी हाउ दिस डिवाइस परफॉर्म्स, तो आपको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। सो गाइज नेक्स्ट, अब हम जैसे हम बाहर आए हुए तो हम लोग थोड़ा सा इसका रेंज टेस्ट करते हैं एंड आप भी सरप्राइज होगे कि इसका रेंज कितना अमेजिंग है और आप कितनी दूर से एक क्रिस्टल क्लियर साउंड इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो राइट नाउ आई एम हेयर, आई एम अराउंड 2 feet अवे, तो मेरी वो दीवार है वहाँ पे, तो इट शुड बी रफली अराउंड मे बी 40 feet के आसपास। तो हम वहाँ जाएंगे और वहाँ से आपसे बात करेंगे। तो आई एम जस्ट वॉकिंग, आई होप यू आर गेटिंग द ऑडियो एंड मैं भी बिल्कुल दीवार के पास जा रहा हूँ एंड आई एम श्योर आपको एक क्रिस्टल क्लियर आवाज़ आ रही होगी। एंड टू माई सरप्राइज, पीछे इनके घर में थोड़ा सा काम चल रहा है, वो शायद जो मार्बल होता है, मार्बल की मशीन चल रही है, तो उसका शोर पीछे से बहुत ज़्यादा है। इट्स वेरी अनोइंग और मुझे भी बहुत परेशान कर रहा है। तो मैं अब एक बटन दबा के इसका नॉइज़ कैंसलेशन बंद करूँगा। तो आई हैव कैंसिल द नॉइज़ कैंसलेशन। अब जो मैं आपको कह रहा था कि पीछे जो शोर आ रहा है मार्बल का, वो आपको क्लियरली, मार्बल कटिंग मशीन का, वो आपको क्लियरली सुनाई दे रहा होगा। मैं चुप करके बैठता हूँ। तो यू कैन हेयर नाउ, पीछे मार्बल कटिंग की मशीन चल रही है और बहुत शोर आ रहा होगा पीछे। अब मैं नॉइज़ कैंसलेशन एक्टिव करता हूँ, तो देखिए बिल्कुल भी शोर नहीं आ रहा होगा आपका। इवन यहाँ पे चिड़िया, चिड़ियाज, कौवे, देयर इज लॉट ऑफ एम्बिएंट नॉइज है, तो यू मस्ट नॉट बी लिसनिंग टू एवरीथिंग। तो ओनली मेरी जो आवाज़ है वो आ रही होगी आपको। तो I'll just stop the recording now. So guys, I'll go to my gate, which is roughly around 80, maybe 100 meters. Not sure exactly, लेकिन उसी के आसपास है। तो थोड़ा सा दौड़ लगाते हैं एंड यहाँ से हम लोग टेस्ट करते हैं एंड आई एम श्योर ये रिजल्ट आपको सरप्राइज कर देगा। और अभी वेयर आई एम, हाँ यहाँ पे मुझे लगता है मैं कैमरा में विजिबल हूँ। एंड गाइज दिस इज़ रफली अराउंड 80, 70, 100 meters एंड यू कैन हेयर माई वॉइस क्लियरली। और सबसे जो अमेजिंग बात है, बीच में बहुत सारी ऑब्स्ट्रक्शंस है, गाड़ी है, मेटेलिक सरफेस है, पेड़ पौधे हैं, मेरा घर है, एंड अपार्ट फ्रॉम ऑल दीज ऑब्स्टिकल्स यू कैन स्टिल हेयर माई वॉइस। अब जो आप सुनने जा रहे हो ये आपको रियली फैसिनेट करेगा और सरप्राइज करेगा। आई एम क्लोजिंग द नॉइज़ कैंसलेशन और आप एम्बिएंट आवाज़ सुनोगे। सो हियर वी गो। अब देखिए चिड़ियों का शोर, पीछे गाड़ियों का शोर, शोर ही शोर आपको सुनाई दे रहा होगा। मेरी भी आवाज़ आ रही होगी, विच इज़ स्टिल वेरी नाइस, वेरी क्रिस्प, बट अपार्ट फ्रॉम दैट आपको गाड़ियों का भी शोर सुनाई दे रहा होगा, विच इज़ क्रेजी, है ना। अब हम एक्टिव नॉइज़ कैंसलेशन को वापस प्रेस करेंगे। जस्ट वन बटन है, येलो बटन है, एंड इट एक्टिवेट्स द नॉइज़ कैंसलेशन। नाउ ओनली माई क्रिस्प ऑडियो इज़ ऑडिबल। तो अब सिर्फ मुझे सुन सकते हैं और बाहर का शोर बिल्कुल भी नहीं सुन सकते। एंड दिस इज़ कूल। अब मैं यहाँ से गाना भी गा सकता हूँ और फ़ोन में रिकॉर्ड भी हो सकता है, विच इज़ अमेजिंग। अचंभित, क्या टेक्नोलॉजी है। सो नाउ वी हैव टू, मुझे ऐसे ख्याल आ रहा है, मैं ऐसे ही मतलब नेचर, कोई कीड़े वीड़े, हम कीड़े के बारे में कमेंट्री कर रहे हैं, वहाँ से कुछ बोल रहे हैं और कैमरा बहुत ही दूर है एंड यू आर रिकॉर्डिंग एवरीथिंग। इवन दिस कैन बी यूज फॉर डूइंग प्रैंक वीडियो, जो आजकल बहुत पॉपुलर है कश्मीर में। यू कैन यूज दिस डिवाइस फॉर दैट एज वेल। बट नाउ वी हैव टू फाइंड अ पर्सन। जो हमारा फाइनल टेस्ट होगा, विल डू अ काइंड ऑफ इंटरव्यू सेशन, उसके साथ थोड़ा सा गुफ्तगू करेंगे, उससे आपको इसकी और जो इसका फीचर है, जो 2 रिसीवर्स हैं उनकी जो द पावर ऑफ दैट थिंग, वो आपको समझ में आ जाएगा एंड यू विल बिलीव दैट दिस प्रोडक्ट रियली इज़ अमेजिंग। एंड ट्रस्ट मी, मैं ऐसे किसी प्रोडक्ट के बारे में नहीं बोलता, बट सीरियसली दिस प्रोडक्ट हैज़ बीन अ लाइफ गेम चेंजर व्हेन इट कम्स टू मोबाइल फ़ोन वीडियोज़। और हमारे बंदे आ गए हैं जो पीछे हैं, जिनसे हम थोड़ा सा गुफ्तगू करेंगे, बस इनको थोड़ा सा कन्विंस करना है कि ये कैमरा पे आए। तो लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग नाउ। सो गाइस, अब हम फाइनल टेस्ट करेंगे इस डिवाइस का। तो मेरे साथ है फ़याज़ अहमद छ अस्सित, उनको वाला कल कम से कम 2 ؤری अस्सित
he takes care of our gardens जो भी gardening है या कशे पर बागवानी शना यमे छे बागान यमो सोरे छे सजोमुत कोरमुत यम पोश वोश सोरे छे यमे ख्याल थावान amazing person मैंने जैसा बंदा नहीं देखा है who is so dedicated towards his work अब इनसे ही to test the conversation of two people हम इनसे एक सवाल करेंगे जो एक important सवाल है कि गर्मियाँ इतनी हो रही है we have lot of flowers in our pots पेड़ पौधे हैं तो इनका ख्याल कैसे रखा जाए क्या करना चाहिए हमें इस चीज़ में फयाज साहब मैं तो वह वारिया मतलब पोश वह गर्म तह पोश जमीनस पे कुल तो इन क्या खास ख्याल पज वनकस गर्मस खास ख्याल जून जुलाई अगस्त त्रेन रतन या कि सुबह टाइम मॉर्निंग टाइमस मज आब अच्छा नत गो 7 बजे पत अच्छा दोल हेकन आब दित क्या अगर मैं दोल आब दिमो यह हेकन खराब त गस अच्छा चाहे घास द्रमन आ चाहे गमला आसन चाहे बेड आसन या गो 7 बजे पत को नत गो मॉर्निंग टाइम सुबह टाइमस अच्छा वह होतन मार्चस में पोश वोश वो तोतन सीजन खत्म वह गो जून 21 जून ब्रोह ब्रोह गस हाइब्रिडस मज अगर आस लागुन क्या सह गस 21 जून ब्रोह ब्रोह लाग तो क्या तो अगर लोकल हेको लोकल आस लागुन सह गस 21 जून ब्रोह ब्रोह क्या 21 जून ब्रोह ब्रोह लागन से पोश नेरान ज्यादा अच्छा अगर 21 जून पत आव यह तुथ ग्रोथ करान पत कह अच्छा प्लांट व्लांट हेकन वनकस लगित अत मज कह गर्मस मज अच्छा फ्रूट कुल वूट कुल तह लागे कह यत मज हेकन लग फ्रूट त कह अच्छा मैं वन तो वनकस कम वन ब्रोटस पजन अस पोश वावन ये क्या नाम है कि पोशन इन वन मैरीगोल्ड हेको व जीन हेको व पार्च लाका हेको व सलरे हेको व मिगे हेको व निंका हेको व अच्छा कागज क्यों हेको व कागज क्यों हां यू कस भलाई कागज क्यों से के में ऐसा पोश जो पोश इतने में इतनी कागज के में से मोबाइल छ हेको व चलो ठीक है तो बे करो इस ब्रोटस फयाज सब सहित लकुट व्लॉग के जो हमने गार्डन में बनाया कि यहाँ पे क्या क्या वैरायटी है तो वो भी एक अच्छा होगा आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ मुझे बड़ा शौक है गार्डनिंग का तो वह हेक्न सोरे पान कर तवे फयाज सब थोमुत बाकी ख्याल कुल थावान दस नश बचावान खाद त्रावान बाकी चीज करान बिकॉज ही इज एन एक्सपर्ट इन दिस फील्ड सो ही इज द बेस्ट पर्सन टू टेक केयर ऑफ द गार्डन्स एंड इनका भी मैं नंबर डालूंगा इफ इन केस यू वांट एनी हेल्प या कुछ यू वांट टू गेट योर गार्डन्स मेंटेन तो ही इज द ग्रेट गाय चलो शुक्रिया सर ऐसे कत करने खातिर ये दी तव्युकुन तो अब आपको आइडिया आया होगा कि कितनी क्रिस्टल क्लियर आवाज़ आ रही है मैं वापस आ गया हूँ अपने स्टूडियो में एंड हमने इतने सारे फीचर्स की बात की आपको प्रैक्टिकल लाइव सिचुएशंस में हमने दिखाया कि ये माइक्रोफोन कैसे वर्क करता है नाउ आई हाईली रिकमेंड दिस प्रोडक्ट बट ऐसा नहीं है कि इस प्रोडक्ट के फ्लॉज नहीं है इज वन थिंग विच आई डिसलाइक अबाउट द प्रोडक्ट एंड आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट इट इज़ दैट कि इसका जो रिसीवर है वो आपके इस चार्जिंग डिवाइस में चार्ज नहीं होता है उसको आपको सेपरेटली चार्ज करना पड़ता है विच शुड नॉट बी द केस क्योंकि अगर आपके पास ये चार्जिंग स्टेशन है जिसमें आप अपना रिसीवर्स और ट्रांसमीटर्स को रखते हो इसमें आप उसको स्टोर करके रखते हो तो इसी में आपका चार्जिंग भी होना चाहिए तीनों जो डिवाइसेस है आपका जो रिसीवर है आपके जो 2 ट्रांसमीटर्स है वो सब कुछ इसमें चार्ज होना चाहिए था पर दैट्स नॉट द केस ओनली the transmitters get charge in this case और आपका जो रिसीवर है या तो ये ऑटो चार्जिंग पे हो जाता है ऑटोमेटिकली इट गेट्स चार्ज फ्रॉम योर डिवाइस और यू हैव टू चार्ज इट सेपरेटली यूजिंग ए USB-C केबल दैट कैन बी डन थ्रू ए मोबाइल चार्जर और ऐसा इतना भी कोई हैसल नहीं है बट इट वुड हैव बीन मोर कन्वीनियंट अगर ये चीज़ भी इसी चार्जिंग केस में जो उसका स्टोरिंग डेक है उसमें चार्ज हो जाता अपार्ट फ्रॉम दैट दिस इज अ ब्यूटीफुल प्रोडक्ट अमेजिंग प्रोडक्ट वैल्यू फॉर मनी एंड मैं इस डिवाइस की अमेजोन लिंक्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगा यू कैन check the product watch the review videos and do a little bit research and if you want to increase your video production quality अपने videos को एक professional touch देना चाहते हो with a great audio then I would recommend this device with all that said I will be taking a leave take care bye bye Allah Hafiz and do share this video with your friends and family जो content creation में है journalism में है or who just love to make videos like me bye bye take care Allah Hafiz